दोस्तों मैं आपको एक मस्त चीज़ दिखाता हूँ। मेरे पीछे आप क्या देख रहे हैं? खेत देख रहे हैं। दूर दूर तक आपको सिर्फ खेत ही नज़र आ रहा होगा। और सामने मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए सामने क्या है, मंदिर है। और उसके पीछे आपको लेक दिख रहा होगा, हालांकि पानी अभी कम है। और मंदिर के पास भी एक तालाब खुना जा रहा है। तो ये जो प्लेस है वो मस्त लोकेशन है खेती करने के लिए। आप खेती करते करते भी आप, और यहाँ पे मौसम बहुत अच्छा रहता है और नेटवर्क का भी प्रॉब्लम नहीं है। यहीं पे टावर भी है।